बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बारिशों की शिद्दत में अचानक मजीद इजाफा। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान मानसून नए सिलसिले से मजीद मूसलाधार बारिशें, गरज चमक, सैलाब, आंधी चलने का इम्कान कहाँ पर, इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाजिर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरताल पर एक नज़र डालते हैं तो मानसून हवाएं इस वक्त खलीज बंगाल और बोरा अरब से मुसलसल मुल्क के बालाई, वस्ती और जनूबी इलाकों में दाखिल हो रही हैं, जिसके बाद कराची शहर, ठट्टा, घारो, नूरियाबाद, चौहट, जमाली, मातली, उमरकोट, छाछरो, खिपरो, कंदकोट, ओबाड़ो, जेकाबाद, सखर, कोलो, सुई, डेरा बुगटी, कोयटिया, पशीन, हरनाई, बेला, ओथल, लाहौर, कसूर, दीपालपुर, चूनिया में कहीं हल्के तो कहीं पर गहरे बादलों का राज है। आने वाले चंद घंटों के दौरान बारिश की फैलाव में शिद्दत आएगी और मुख्तलिफ शहरों में बारिश का इम्कान है। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान मस्जिद, नंगर पार्कर, इस्लामकोट, डिप्लो, बदीन, मीरपुर खास, छाछरो, हैदराबाद, जामशोरो, शहदादपुर, टंडो मोहम्मद खान, टंडो आदम, सांगड़, कराची, इस्लामाबाद, मरी, रावलपिंडी, जेलम, अटक, चकवाल, गुजरात, सियालकोट, नारवाल, लाहौर, सरगोदा, फैसलाबाद, मियांवाली, कुंदिया, नानका साहब, बखर, लिया, फतेहपुर, पिशावर, कोहाट, मर्दान, हंगू, हरीपुर, सुआबी, दीर, चित्राल, सुवात, कालम, चारसदा, मनसेरा, टोंक, फाटा, वाना, वजीरिस्तान, बारखान, कोलो, हरनाई, रुकनी, खुसदार में तेज ठंडी हवाएं, आंधी, गरज चमक के साथ कहीं तेज, बाज मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान है। नोट फरमा ले, मूसलाधार बारिशों के बाद मजीद सैलाबी सूरताल का भी खदशा मौजूद है। मजीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।